अस्सलामुअलैकुम। क्या आप भी हर दूसरे हफ्ते पंखे की मिट्टी और गंदगी साफ करके थक चुकी हैं? सीढ़ी पर चढ़ना और घंटों पंखे रगड़ना ना सिर्फ थका देने वाला काम है, बल्कि ये आपके खूबसूरत घर की लुक को भी खराब करता है। हम सब चाहते हैं कि हमारा घर सलीकामंद और साफ सुथरा नजर आए, मगर पंखे की सफाई हमेशा एक बड़ा मसला बनी रहती है। देखें, एक सुघड़ और हुनरमंद खातून वही है जो अपने घर को स्मार्ट तरीके से चलाए। बाजार से महंगी चीजें लाना तो आसान है, लेकिन अपने हाथ से अपने घर को सजाने का जो सुकून और फख्र है वो कहीं और नहीं। जब आप खुद अपने घर की जरूरत की चीजें सीती हैं तो वो न सिर्फ पायदार होती हैं, बल्कि आपकी तख्लीकी सलाहियतों को भी निखारती हैं। इसीलिए आज मैं आपको सीलिंग फैन के कवर बनाने का ऐसा तरीका बताऊंगी कि आप हैरान रह जाएंगी। जरूरी नहीं कि आप कोई मखसूस कपड़ा ही लें, आप अपने घर के डेकोर, पर्दों या बेडशीट्स के हिसाब से किसी भी खूबसूरत डिजाइन और रंगीन कपड़े का इंतखाब कर सकती हैं। मैं आपको इसकी मुकम्मल कटिंग और स्टिचिंग इतने सादा तरीके से सिखाऊंगी कि अगर आप नई सीखने वाली हैं तब भी आप परफेक्ट कवर बना लेंगी। ये कवर न सिर्फ आपके पंखे को मिट्टी से बचाएंगे, बल्कि आपके कमरे को एक नई और दीदा जेब लुक भी देंगे। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि इसमें फिटिंग की एक ऐसी खास टिप है जो आपका काम बहुत आसान कर देगी। तो चले वक्त जाया किए बगैर कटिंग शुरू करते हैं।